हेलो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ आप सभी खुश और स्वस्थ होंगे और आपने मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लिया होगा। चलिए आज लेमन टी बनाते हैं। चाय बनाने वाले बर्तन में 1 कप पानी के साथ इसमें अपनी टेस्ट के अकॉर्डिंग धागे वाली मिश्री डाल दें। जब पानी उबल जाए तब थोड़ी सी चाय पत्ती लगभग आधा चम्मच से भी कम डाल दें। अब इसे 7-8 मिनट अच्छे से हल्की आंच पर उबलने दें। फिर 1 कप में छान लें और 1 चम्मच नींबू का रस और 1 चुटकी सेंधा नमक डालकर एंजॉय करिए। आप भी बनाइए, पीजिए और पिलाइए। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। अपना ख्याल रखिए। बाय बाय।